माय चैनल। और आज हम करने वाले हैं ₹40,000 का Ryzen गेमिंग पीसी बिल्ड। तो ये जो पीसी होगा ये बेस्ड होगा Ryzen 3 1200 पे। और पहला क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या ये जो पीसी है ये आपके जो गेम्स होंगे AAA टाइटल्स उनको फुल HD या क्वाड HD पे प्ले कर सकता है। तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और इसी के साथ करते हैं पीसी बिल्ड को शुरू। तो पीसी का जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो है इसका प्रोसेसर। और यहाँ पे प्रोसेसर के लिए मैंने चूज करा है Ryzen 3 1200। इस प्रोसेसर की जो प्राइस है वो है 8,955 रुपीज। इस प्रोसेसर की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसके अंदर आपको 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ इसकी जो बेस क्लॉक है वो है 3.1 गीगाहर्ट्ज और इसकी जो बूस्ट क्लॉक है वो है 3.4 गीगाहर्ट्ज। ये जो प्रोसेसर है अनलॉक प्रोसेसर है, आप इसे ओवरक्लॉक कर सकते हैं ओवर 3.4 गीगाहर्ट्ज की। और ये जो प्रोसेसर है ये 40 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। इस प्रोसेसर की जो सॉकेट टाइप है वो है AM4, मतलब कि आप इसको AM4 सॉकेट पे ही लगा सकते हैं। इस प्रोसेसर की जो TDP है वो है 65 वॉट। अब हम चलते हैं इसके सेकंड कंपोनेंट की तरफ। और इसका जो सेकंड कंपोनेंट है वो इसका मदरबोर्ड। और यहाँ पे मदरबोर्ड के लिए मैंने चूज करा है Asus का प्राइम B350ME मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड की जो प्राइस है वो है 6,600 रुपीज। ये जो मदरबोर्ड है अपने प्राइस को बिल्कुल जस्टिफाई करता है क्योंकि इसके अंदर आपको जो टेक्नोलॉजी मिलती है वो काफी एडवांस है। इस 6,600 रुपीज के मदरबोर्ड के अंदर आपको M.2 सपोर्ट मिलता है, 3.1 USB का भी सपोर्ट मिलता है। और सबसे अच्छी बात है कि इसके अंदर LED इल्यूमिनेशन भी है, तो आप अपनी जो बिल्ड है काफी अच्छा फाइव कर सकते हैं। अब बात करें कुछ स्पेसिफिकेशन की, तो ये जो मदरबोर्ड है ये B350 चिपसेट पे बेस्ड है। इसके अंदर आप 2 रैम लगा सकते हैं, वो भी मैक्सिमम 32GB की DDR4 टाइप होनी चाहिए। और इसके अंदर आपको PCI 3.0x16 का स्लॉट मिलता है। अब चलते हैं इसके थर्ड कंपोनेंट की तरफ। और इसका जो थर्ड कंपोनेंट है वो इसकी रैम। और यहाँ पे रैम के लिए मैंने चूज करा है HyperX Fury 8GB 2133 मेगाहर्ट्ज वाली रैम स्टिक। इसकी जो प्राइस है वो है 6,000 रुपीज। और काफी कम प्राइस में आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी इस रैम में। इसके रिव्यूज भी काफी अच्छे देखने को मिले हैं। अब चलते हैं इसके फोर्थ कंपोनेंट की तरफ। और इसका जो फोर्थ कंपोनेंट है वो है इसका ग्राफिक्स कार्ड। और यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड के लिए मैंने चूज करा है Zotac का GeForce GTX 1050 Ti मिनी एडिशन। ये जो ग्राफिक कार्ड है इसकी जो प्राइस है वो है 11,650 रुपीज। इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसके अंदर आपको 4GB GDDR5 टाइप की मेमोरी मिलती है। और इसके अंदर आपको 768 CUDA कोर्स भी मिलती हैं। 128 बिट मेमोरी बस है इसकी। और ऐसा बोलते हैं Zotac की इसके अंदर आप 1080p गेमिंग कर सकते हैं at 60 FPS। तो हम देखते हैं बेंचमार्क में क्या ये सच्ची बात है या नहीं। इसके अंदर आपको जो बेस क्लॉक मिलती है वो 1303 मेगाहर्ट्ज की। और जो बूस्ट क्लॉक है वो है 1417 मेगाहर्ट्ज की। 7 गीगाहर्ट्ज की इसके अंदर आपको मेमोरी क्लॉक स्पीड मिलती है। ये जो ग्राफिक्स कार्ड है इसके अंदर DirectX 12 सपोर्टेड है और OpenGL 4.5 भी सपोर्टेड है। इसके अंदर आपको ट्रिपल आउटपुट मिलते हैं। एक इसके अंदर आपको डिस्प्ले पोर्ट मिलता है, एक HDMI और एक ड्यूल लिंक DVI पोर्ट। अब चलते हैं इसके फिफ्थ कंपोनेंट की तरफ। और जो फिफ्थ कंपोनेंट है वो इसकी स्टोरेज। और यहाँ पे स्टोरेज के लिए मैंने चूज करी है Seagate की 500 इंटरनल हार्ड ड्राइव। इसकी प्राइस है 2100 रुपीज। और अगर आपको स्टोरेज का ज्यादा काम रहता है तो आप 1 TB भी कंसिडर कर सकते हैं, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। अब चलते हैं इसके नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। और जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो इसकी पावर सप्लाई। और यहाँ पे पावर सप्लाई के लिए मैंने ली है Voltage की BS450। इसकी प्राइस है वो 2,882 रुपीज। इसके आपको सारी केबल्स मिलती हैं, साथ ही साथ एक फैन भी मिलता है जो इसके थर्मल काफी कम रखता है। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। मैं खुद यूज करता हूँ तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप यही वाली पावर सप्लाई को कंसीडर करें। अब चलते हैं इसके लास्ट कंपोनेंट की तरफ। और इसका जो लास्ट कंपोनेंट है वो है इसका कैबिनेट। और यहाँ पे कैबिनेट के लिए मैंने चूज करा है BBC का गेमिंग कैबिनेट 8801। की जो प्राइस है वो है 2,749। इसके अंदर आपको क्लियर साइड पैनल मिलता है, 2 रेड LED फैंस मिलते हैं जो कि एक फ्रंट में मिलेगा और एक बैक में मिलेगा। इसके अंदर USB 3.0 सपोर्टेड है। और इस प्राइस में आपको SMPS कवर भी मिलती है जो कि इसकी सबसे अच्छी बात लगी, क्योंकि अगर आप महंगे महंगे कैबिनेट देखेंगे तो उनके अंदर आपको SMPS कवर नहीं मिलता, पर इस कैबिनेट के अंदर आपको SMPS कवर मिलता है जो कि इसे यूनिक बनाती है। केबल मैनेजमेंट में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो यहाँ पे होता है पीसी बिल्ड कंप्लीट। अब हम करते हैं इसकी बेंचमार्किंग के लिए सारे गेम्स को 1080p पे टेस्ट करा गया है। बैटलफील्ड 1 के अंदर आपको अल्ट्रा सेटिंग्स पे 62 FPS का एवरेज मिलेगा। CS:GO के अंदर आपको वेरी हाई सेटिंग्स पे 240 FPS का एवरेज मिलेगा। GTA 5 के अंदर आपको वेरी हाई सेटिंग्स पे 68 FPS का एवरेज मिलेगा। विजय 3 के अंदर आपको मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे 56 और राइज ऑफ द टूम रेडर में आपको मीडियम टू हाई सेटिंग्स में 46 FPS का एवरेज मिलेगा। और डूम के अंदर आपको हाई सेटिंग्स में 55 FPS का एवरेज मिलेगा। बात करें कंक्लूजन की तो आप इसमें 1080p गेमिंग कर सकते हैं 60 FPS पे। अगर ये कुछ गेम्स में स्ट्रगल भी करता है तो आप ग्राफिक्स क्वालिटी को लो कर सकते हैं। और अगर आपको ग्राफिक्स क्वालिटी भी लो नहीं करनी तो इतनी बुरी कंडीशन नहीं आने वाली कि आप गेम को खेल ही ना पाए। आप गेम को आराम से स्मूथली खेल सकते हैं क्योंकि आपको आराम से 45 to 55 FPS तो मिलेगी जो कि एक प्लेबल FPS होती है। और एक और बात बतानी थी कि मैं 1 महीने तक कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाऊंगा बिकॉज ऑफ माई एग्जाम्स। आई होप यू विल अंडरस्टैंड।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो, एंड एज ऑलवेज आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।